भाइयों, जिस जगह से ट्राली 2 ट्रैक्टरों से निकाली जाती है, रोहित भाई ने अकेले बुलडोजर से निकाल दी। अपने जो भाई है साउथ के और पापा जी बोल रहे भाई क्यों वहाँ पर ट्रॉली एक ट्रैक्टर नहीं चढ़ा सकता, और मैं बोल रहा मेरे को देखने दो, मैं अकेले ओलैंड के साथ के साथ चढ़ा दूंगा। तो उसके साथ कोशिश करते हैं कि बुलडोजर ही ट्राली को चढ़ा दे। तो भाई ये किल्ला ले गया बुलडोजर।